पहले इंस्टाग्राम की रील देखो, फिर इसके फनी कमेंट पढ़ेंगे। ये आदमी रोज एक रस्सी से क्लॉक को बांध देता था, फिर सो जाता था। ऐसे ही अलार्म बजता, वाइब्रेशन के कारण पत्थर शेल्फ से गिर जाता और ये आवाज काफी था उसको उठाने के लिए। पर एक दिन उसने किसी काम से बेड की जगह बदल दी और सो गया। अगले दिन जैसे ही अलार्म बजा, पत्थर शेल्फ से गिर गया और आदमी की जान चली गई। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दिन भर सोया करूंगा, पर अभी ऐसा अलार्म नहीं लाऊंगा। अलार्म हेडशॉट मारने की मशीन। लेकिन एक सेकंड भाई आंसू या रूम समझ नहीं आ रहा है।